आ जाओ। आज तो मजे आ जाएंगे। साक्षी, भगवान भी नहीं चाहता कि हम दोनों एक दूसरे से अलग रहें। सही कह रहे हो बेबी। कौन है भैया? पता नहीं। कहीं तुम्हारा पति तो नहीं है? पता नहीं, तुम अंदर जाके छुप जाओ, मैं देखती हूँ कौन है। लेकिन यार अगर तुम्हारा पति हुआ तो तुमने तो बोला था वो बाहर गया हुआ है। फिर भी छुप जाओ ना, क्या पता मेरे पति हो। तुम जाओ जल्दी। हेलो मैम, मुझे ना सैम सर ने भेजा है। वो ना एक्चुअली थोड़ा ऑफिस के काम में बिजी है, तो उनका ना लैपटॉप यहीं पे रह गया है, तो आप मुझे वो दे दीजिए, ऊपर डेस्क पे रखा हुआ है। ओके। क्या हुआ, कौन था? कोई नहीं, वो उन्होंने ना अपने कलीग को भेजा था, उनका लैपटॉप यहीं पे रह गया था।